हेलो फ्रेंड्स, ये इनोवा पेट्रोल, ये इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि इसमें मिसफायरिंग हो रही है। ये पूरी मैं रेस के देखिए मिसफायरिंग हो रही है और चेक इंजन में नहीं आ रही है। इसमें डीटीसी भी कुछ नहीं आ रहा है स्कैनर में, तो मैं इसकी डायग्नोस करूँगा। मैं इसकी इग्निशन कॉइल चेक करूँगा 1 2 3 और 4। ठीक है, मैं इसकी मदद से मैं इग्निशन कॉइल की वेवफॉर्म चेक करूँगा। ठीक है, अभी मैं इसकी जो वोल्टेजेस है मैं चेक करता हूँ। ये वोल्टेज सिलेंडर 1 की मैं देख रहा हूँ, ये वो सिलेंडर 1 है और ये वोल्टेज की करीब 17 19 16 19 दिखा रहा है। ठीक है, फर्स्ट सिलेंडर में। सेकंड सिलेंडर में ये देखिए इसकी जो जंपिंग नोटिस की तो आपने, ये देखिए जंपिंग, पूरी जंपिंग हो रही है, 80 kV तक जा रही है। देखिए थर्ड सिलेंडर की देखेंगे, तीसरा सिलेंडर सेम है फर्स्ट सिलेंडर के हिसाब से, इसमें जंपिंग नहीं हो रहा है। वोल्टेज फोर्थ सिलेंडर सेम है वैल्यू। ठीक है, तो प्रॉब्लम ये है सेकंड सिलेंडर में। ये देखिए पूरी जंपिंग हो रही है। देखिए अभी मैं दूसरे चार्ट में इसकी वेवफॉर्म देखता हूँ। केवी में इसकी वेवफॉर्म भी है। ये देखिए सेकंड सिलेंडर, देखिए वेवफॉर्म पूरी स्पाइक हो रही है, स्पाइक हो रही है। ठीक है, थर्ड में इसमें स्पाइक नहीं है। फोर्थ में सेम है। अभी मैं इसकी चार्ट में चेक करूँगा। ठीक है, ये क्लियर करता हूँ मैं। फर्स्ट सिलेंडर ये स्टेबल है फर्स्ट सिलेंडर में। सेकंड सिलेंडर ओके, थर्ड सिलेंडर फोर्थ सिलेंडर ओके। तो देखा आपने, फर्स्ट गया था, इस सेकंड में स्पाइक देखिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ
ठीक है, अभी फिर से मैं क्लियर करके देखता हूँ। सेकंड सिलेंडर में लगाया है। सेकंड में वही है। तो ये जो प्रॉब्लम है सेकंड सिलेंडर में है इग्निशन कॉइल में। ये मैं फर्स्ट में लगाया हूँ तो इसमें स्पाइक देखिए पूरा स्टेबल है, कोई भी स्पाइक्स नहीं है। ठीक है, पूरा स्टेबल है। इसका मैं और एक कंपैरिजन करके दिखाता हूँ आपको। ये भी ये चारों सिलेंडर के कंपैरिजन करता हूँ मैं। फर्स्ट सिलेंडर, फर्स्ट सिलेंडर है फुल। सेकंड सिलेंडर को देखेंगे, थर्ड सिलेंडर को देखेंगे, और फोर्थ सिलेंडर। हाँ देखा, स्पाइक सेकंड। ये 1, 3 और 4 ठीक है सेकंड। अभी मैं इसका अगर स्पार्क प्लग में प्रॉब्लम है या नहीं है तो मैं चेक करने के लिए ये जो कॉइल है मैं इधर डालूँगा और ये कॉइल फर्स्ट सिलेंडर में डालूँगा। ठीक है, तो मुझे पता चलेगा कि इसमें इग्निशन कॉइल का फॉल्ट है या स्पार्क प्लग का फॉल्ट है। तो ये जो सेकंड अभी फेलियर है वो मैं फर्स्ट में डालूँगा और फर्स्ट सेकंड में डालूँगा। ठीक, पहले मैं बंद करता हूँ इग्निशन। इग्निशन मैंने बंद किया है। फर्स्ट है, ये सेकंड में डालूँगा। इसमें प्रॉब्लम जो है, ये प्रॉब्लम है इसमें, ये मैं इसमें डालूँगा। अभी मैं गाड़ी चालू करता हूँ। अभी ये जो है मैंने सेकंड में डाला है, फर्स्ट में डाला है, और जो इधर का इधर है, जो प्रॉब्लम थे इधर है अभी। ठीक है, अभी मैं क्लियर करता हूँ फर्स्ट में। देखिए अभी मैं ये फर्स्ट में डाला है, यही इनिशियल में प्रॉब्लम है। अभी मैं सेकंड में डालता हूँ तो स्टेबल है सिग्नल। तो इसका स्पार्क प्लग का प्रॉब्लम नहीं है, यही इग्निशन कॉइल का सिलेंडर 1 में जो डाला है मैंने वो इसमें ही प्रॉब्लम है। थर्ड में चेक करता हूँ, जैसे थर्ड में डाला है मैंने,
स्टेबल है सर। फोर्थ, ठीक है। एक बार फिर से वोल्टेज चेक करेंगे। ठीक है, पूरा जंपिंग हो रहा है। ठीक है, इसमें सेकंड में इसमें वेरिएशन नहीं है। थर्ड में और फोर्थ में। ठीक है, जो ये प्रॉब्लम है ये मेरे इग्निशन कॉइल के फर्स्ट सिलेंडर में जा डाला है, ये इग्निशन में प्रॉब्लम है। तो ये मुझे चेंज करनी होगी और मेरा प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगा। तो ये जो छोटी सी वीडियो है मिस फायरिंग के लिए, ये मुझे निकाला इंडिविजुअली निकाला तो वो मुझे मालूम नहीं पड़ा था। तो ये मीटर से मुझे एक्यूरेट पता चला कि इसमें ही प्रॉब्लम है। एक बार फिर से दिखाता हूँ। ये देखिए, ये स्पाइक्स आ रहे हैं, ये ओके है। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू। ये थोड़ी नॉलेज थी, मैंने शेयर की है। ओके, थैंक यू।